أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وجميع أتباعه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. میرے واجب الاحترام برادران اسلام، میری بہن اور بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بہت عرصے سے میں اس ویڈیو کو ریکارڈ کرانے کے بارے میں سوچ رہا تھا، کیونکہ ایک بڑا ڈسٹربنگ ٹرینڈ جو ہے وہ اس وقت علماء اہل سنت اور نعت خوانوں کے درمیان ایک چپقلش کی صورت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے، اور بہت عرصہ ہو گیا، کئی سال ہو گئے اس بات کو دیکھتے ہوئے کہ ہمارے کچھ علماء جو اہل سنت الجماعت ہیں، اور جب میں اہل سنت کہتا ہوں، کیونکہ اب سبھی لوگ اپنے آپ کو اہل سنت کہتے ہیں، اہل سنت میں جن کو الحمدللہ مانتا ہوں اور کہتا ہوں، وہ ہیں جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر کھڑے ہو کے درود و سلام پڑھتے ہیں، میلاد شریف کرتے ہیں، شب معراج کرتے ہیں، شب برات کرتے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے توسل حضور کی شفاعت پر ایمان رکھتے ہیں، اور یہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام اپنی قبر پاک کے اندر زندہ ہیں، ہمارے درود و سلام کو سنتے بھی ہیں، جواب بھی عطا فرماتے ہیں، وہ اہل سنت الجماعت. تو ہمارے ان اکابر علماء اہل سنت میں ہمارے چند مفتیان کرام، علماء کرام، اور بڑے ادب کے ساتھ، دیکھیے میں بتاتا ہوں یہ بات کہ الحمدللہ مجھے اس بات کو کہنے میں ذرہ برابر کوئی تردد نہیں ہے کہ ہم نے جو کچھ بھی سیکھا اپنے والد محترم، اپنے مرشد، اپنے استاد حضرت علامہ مولانا سید محمد ریاض الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی تربیت اور ان کے فیض اور ان کی تعلیم سے ہم نے سیکھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہی ہمیں اپنے بڑوں کا ادب سکھایا، علماء کا ادب سکھایا. ہم نے بچپن سے علماء کی جوتیاں اٹھائی ہیں اور ان کی خدمت کی ہے اور ان کی تعظیم کی ہے، الحمدللہ. اور یہ اللہ کا بڑا احسان ہے کہ ہمارے مرشد نے، ہمارے والد نے ہمیں مؤدب، چاہے ان علماء سے اختلاف ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ دوسرے مکاتب فکر کے علماء ہوں، کیونکہ ہم نے اپنے والد کو، اپنے استاد کو، اپنے مرشد کو کبھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے کوئی ایسی زبان استعمال کی ہو، چاہے وہ دوسرے مکتبہ فکر کے عالم سے کتنا شدید اختلاف رکھتے ہوں، لیکن اختلاف کا اظہار بھی انہوں نے بڑے ادب کے ساتھ اور بڑی تہذیب کے ساتھ کیا ہے. ایک ہمارے جو، جنہیں ہم بریلوی پاکستان، ہندوستان کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر بریلوی مکتبہ فکر کہتے ہیں، میں اپنے آپ کو الحمدللہ اپنے والد صاحب کی طرح، میرے والد صاحب کا بھی یہ طریقہ تھا کہ ہم یہ نہیں کہتے تھے کہ ہم بریلوی ہیں، ہم اعلیٰ حضرت امام اعلیٰ سنت الشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے غلام ہیں، ان کے پیروکار ہیں، اور الحمدللہ ان سے بڑی عقیدت اور محبت رکھتے ہیں، لیکن ہم اعلیٰ سنت والجماعت ہیں، اور مسئلے کے اعلیٰ حضرت پر الحمدللہ ہمارا وہی ایمان اور دوام ہے کہ جو الحمدللہ ہمارے اکابرین کا ہمیشہ سے رہا ہے. لیکن اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کوئی نیا مذہب، کوئی نیا عقیدہ پیش نہیں کیا، اعلیٰ حضرت نے وہی عقیدہ، وہی مذہب، وہی طریقہ، وہی مسلک پیش کیا ہے جو تمام صحابہ کرام کا تھا، جو تمام اہل بیت عظام کا تھا، 1400 سال مسلمانوں کی اکثریت کا رہا ہے. لہٰذا ایک ٹرینڈ جو چل پڑا ہے پاکستان اور ہندوستان میں کہ ہمارے بہت سارے مفتیان کرام، اور میں بڑے ادب سے ان کا نام بھی لوں گا، اور خدا نہ خواستہ میرا بالکل یہ کوئی ارادہ نہیں ہے کہ میں اپنے مفتیان کرام کی، جن سے ہم دین سیکھتے ہیں، جن سے ہم تہذیب اور تمدن سیکھتے ہیں، جن سے ہم اخلاق سیکھتے ہیں، ان کی شان میں کوئی گستاخی کروں، لیکن ایک ٹرینڈ نکل رہا ہے جس کو سمجھانا، جس کو روکنا بہت ضروری بن چکا ہے. میں بڑے ادب کے ساتھ حضرت علامہ مولانا مفتی منیب الرحمن صاحب، حضرت علامہ مولانا مفتی اکمل صاحب جو ARYQ TV کے اوپر بھی ماشاءاللہ فتاوی پیش کرتے ہیں، اس کے علاوہ چند علماء ہیں جن کو میں نہیں جانتا ہوں، مصباحی صاحب ایک عالم ہیں الحمدللہ، اور دو تین علماء اور بھی ہیں، کوئی پنجاب کے اندر کوئی پیر صاحب ہیں، فضل چشتی صاحب، یہ علماء وہ ہیں جو اب کھل کر نعت خوانی کو اسی طرح سے ان کی مذمت کرنا شروع کر دی ہے جس طرح سے میں ایک غیر ملک، اسلامی ملک میں رہتا ہوں، اور یہاں پر، اور پوری دنیا کے اندر آپ کو معلوم ہے
कि जो इस्लाम के दुश्मन हैं वो तमाम मुसलमानों को टेररिस्ट कह रहे होते हैं, वो इस्लाम को नफ़रत वाला मज़हब कह रहे होते हैं। हमारे नबी अलैहिस्सलाम को औज़ु बिल्लाह खाकम बदान वो नफ़रतों वाला नबी कहते हैं, कुरान को नफ़रतों वाली किताब कहते हैं। तो हम उनको ये बताते हैं और हमारा उनसे स्ट्रगल ये है, हमारी जद्दोजहद ये है, हमारा उनसे झगड़ा ये है कि तमाम मुसलमान वो नहीं है जो एक चंद एक इस छोटा सा ग्रोह इस्लाम का नाम लेकर दुनिया में तशद्दुद और दहशतगर्दी फैला रहा है। हमारी किताब कुरान मोहब्बत की किताब है, नफ़रत की किताब नहीं है। जिहाद वो नहीं है जो टेररिज्म के नाम टेररिस्ट लोग कर रहे हैं। जिहाद तो बड़ा एक मुकद्दस अकीदा है और एक मुकद्दस तरीका है दुनिया में इंसाफ कायम करने का और अल्लाह के दीन को, अल्लाह के पैगाम को दुनिया में पहुँचाने का। जिहाद वो नहीं है जो आइसिस वाले और ये दाइश वाले और दूसरे लोग करते रहे। ये हमारी स्ट्रगल है। लेकिन वो जो इस्लाम के दुश्मन है वो सब मुसलमानों को एक ही लकड़ी से हाँप देते हैं और एक स्टेरियोटाइप करते हैं कि वो कहते हैं नहीं बस इस्लाम मुसलमान है ही दहशतगर्द। तो हम उनको कहते हैं नहीं मुसलमान नहीं है, और हम उन लोगों को आइसोलेट करते हैं जो हमारे दीन का नाम लेकर दुनिया में दहशतगर्दी करते हैं। इसी तरह से विद इन मुस्लिम कम्यूनिटी मुसलमानों के अंदर भी हमारे जो मकातब फ़िक्र के अख्तिलाफ़ात हैं उसके नतीजे में बहुत सारे उलमा इतनी नफ़रत और इतनी हेट के ज़रिए उस दूसरे मकतब फ़िक्र के तमाम लोगों को उसमें लपेट देते हैं कि अगर किसी आलिम ने कोई सख्त बात कह दी है या कोई ऐसी बात कही जो नहीं कहनी चाहिए थी तो कहते हैं जनाब ये सारे ऐसे ही हैं। अब जैसे मैंने सऊदी अरब में 7 साल पढ़ा है, पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज़ तक मैंने पढ़ाई है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने अमेरिका में भी पढ़ाया है, कैनेडा में भी अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेनिंग लोगों को देता हूँ। दीन की तालीम अपने अपने वालिद से, अपने बगदादी मस्जिद मार्टन रोड जहाँ दारुल उलूम सरवदिया अल्लाह के फजल करम से कायम, उन्हीं से तालीम हासिल की। जो भी हमें थोड़ा बहुत आता है उन्हीं से आता है, लेकिन अल्लाह ने थोड़ा सा हमें कॉमन सेंस भी दिया है, अल्लाह ने हमें थोड़ा सा शऊर भी दिया है, बात करने का तरीका भी दिया है। दुनियावी लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह, प्रोफेशन के लिहाज से तो मैं इंजीनियर अल्हम्दुलिल्लाह हूँ और मेरे पास 4 डिग्रियाँ इंजीनियरिंग की। ये इसलिए बताना मकसूद नहीं है कि मैं कोई अपनी तारीफ़ करवाऊँ लोगों से, बताना मकसूद है कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह दीन के ज़रिए अपनी कमाई नहीं करता हूँ। न दीन मेरे घर में रोटी लाता है, न रिज़्क, न मेरी आमदनी का ज़रिया है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी जॉब अल्लाह के फजल करम से करता हूँ और दीन की खिदमत हमारे खून में है और हमारे बाप ने और हमारे उस्ताद ने, हमारे मुर्शिद ने, ये हमारी केमिस्ट्री बना दी है कि हम दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ी कमाएँ अपनी जॉब के ज़रिए और दीन की खिदमत करें अपनी ज़िंदगी के लिए और अपनी आकिबत के संवारने के लिए। तो दीन हमारी कमाई का ज़रिया नहीं है। लेकिन हमारे वो उलमा जो अब नात खानों के ख़िलाफ़ हर वक्त बोलते रहते हैं, और अभी मैंने पिछले दिनों मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की एक क्लिप सुना जिससे उससे डिस्टर्ब होने के बाद मैंने कहा नाउ इट इज़ टाइम टू से समथिंग। आपने नात खानों को, आपने ये नहीं कहा कि जनाब सारे नात खान जो हैं वो एक जैसे नहीं हैं, आपने नात खानों को आपने लपेट दिया उठा के। देखिए हमारे मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे वालिद ने, मेरे उस्ताद ने, मेरे मुर्शिद हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद रियाज़ुद्दीन सुहरावर्दी ने, ये जो जितनी दुनिया में आज जितना नात खानी आम हो गई है ये उनकी कोशिशें हैं। उन्होंने पूरी ज़िंदगी नात खानी के लिए, अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए और नात के फ़रोग के लिए काम किया है। मेरे छोटे भाई अलहाज कारी सैयद फसलुद्दीन सुहरावर्दी पूरी दुनिया में मशहूर है और अल्लाह के फजल करम से अपने भाई की तारीफ़ नहीं है, यह हकीकत है कि उसने नात को कमाई का ज़रिया नहीं बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह वो गवर्नमेंट सर्विस, फेडरल गवर्नमेंट के एम्प्लॉई रह चुके हैं। जब उनकी नातखानी का सिलसिला बहुत बढ़ गया तो उन्होंने इसको अब नातखानी के लिए अपने आप को वक्फ किया, लेकिन वो पढ़े लिखे आदमी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनके पास जर्नलिज्म में मास्टर डिग्री है, उनके पास लॉ की डिग्री है। कारी सैयद एजाजुद्दीन सुहरावर्दी जो वालिद साहब की जगह बगदादी मस्जिद में मौजूद हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से दीन की खिदमत इतनी यकजहती के साथ कर रहे हैं कि शायद कोई कर पाएगा। तो मेरा ये सारी बात कहने का मकसद ये है कि मैं किसी असबियत की वजह से, किसी तासुब की वजह से या लोगों से चंदे लेने के लिए नहीं कह रहा हूँ। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नात खानी की मुखालफत जब बरेलवी मकतब फ़िक्र से शुरू हो गई है तो इट इज़ डिस्टर्बिंग मी। देखिए हुआ यह है, मुझे याद पड़ता है कि अर्ली 80s के अंदर जंग अखबार के अंदर एक छोटी सी न्यूज़ आई थी कि पाकिस्तान में वो खातून आज भी जिंदा हैं और वो सिंगर हैं, वो गाने गाती हैं, वो गज़लें गाती हैं। उनकी एक न्यूज़ छपी थी कि जनाब डिस्को नातों के हवाले से किसी आलिम ने, किसी मौलवी ने उसके खिलाफ कोई बयान नहीं दिया था। मेरे वालिद मोहतरम ने फसीउद्दीन को भेजा था कि जाके अखबार में देख के आओ कि ये डिस्को नाते हैं, ये रसूल पाक की गुस्ताखी है।
हमने तो उस वक्त उन लोगों की मजम्मत की जो नात को उस रंग पे ले जाना चाहते थे जिस रंग पे जाने के नतीजे में लोगों में नात से रहबत होने की बजाय दूरी हो सकती थी, एक दीन में फितना पैदा हो सकता था। मैं आप उलमा से ये पूछता हूँ जो आज नात खानों के मुखालिफ हैं, ये जो नात खानी में एक नया ट्रेंड आया जिसमें बहुत सारे मरासी इसमें शामिल हो गए और उन्होंने देखा कि जनाब नात खानों को पैसे लोग देते हैं तो उन्होंने जनाब वो अपने गाने गाना और दूसरी गज़लें गाना उनको छोड़ के उन्होंने नात खानी शुरू कर दी है। ये ट्रेंड गुज़िश्ता तकरीबन 15-20 साल से जो आया है, बल्कि थोड़ा सा ज़्यादा होगा, ये किस वजह से आया? ये उस वजह से आया कि जिन साहब ने ये जो नाते जब पढ़ना शुरू किया और उन्होंने चुको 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 करके जिक्र किया वो नातों के अंदर और जनाब ग्रुप बना के उसमें 4-5 लोग बैठ के उन्होंने उसमें म्यूजिकल रंग उसमें डालने की कोशिश की, मुझे बताइए उस वक्त किस आलिम ने इनकी मुखालफत की? ये साहब जिन्होंने ये ट्रेंड शुरू किया था ये आप ही की तो तरबियत याफ्ता है, वो तो खुद कहते हैं कि मैं आपका तरबियत याफ्ता हूँ, मैं उनका मरीद हूँ, मैं उनका मानने वाला हूँ, ये पगड़ी और ये दस्तार और ये दाढ़ी ये सारी मेरी उन्हीं की तरबियत के नतीजे में उन्होंने तो ये ट्रेंड लेके आए हैं नात खानी के अंदर, और उस वक्त आपने किसी की मुखालफत नहीं की। अब उस ट्रेंड को लोगों ने और आगे बढ़ाया, जब आपने उनको डिस्करेज नहीं किया, उनको हौसला अफजाई की, वो आप लोगों के साथ स्टेज पे बैठ के उसी तरह से नात खानी करते रहे, और फिर बाद में जब ये देखा कि ये सिलसिला बढ़ता जा रहा है, अब इसमें दूसरे लोग भी इस रंग को इख्तियार कर रहे हैं और उनको नजराने उनको लाखों रुपए लोग दे रहे हैं, तो फिर आप लोगों ने मुखालफत शुरू कर दी। शुरू में तो किसी ने मुखालफत नहीं की, तो ये सोचना चाहिए। और अल्लामा मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा कि आहले सुन्नत जमात को जो जवाल हुआ है वो इन नात खानों की वजह से हुआ है, इन नात खानों में वो जो मरासी हैं वो यकीनन गलत हैं और उनको रोकना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद ने पाकिस्तान के अंदर जब कुल पाकिस्तान महफिल नात होती थी, कोई भी नात खान कुल पाकिस्तान महफिल नात के अंदर कोई ऐसा शेर पढ़ता जिसमें शिर्क का पहलू नज़र आता हो या अल्लाह तबारक व तआला की तौहीन हो या रसूल करीम अलैहिस्सलाम के बारे में उसमें कोई गलत अकीदा हो, वो स्टेज पर रोकते थे। बिल्कुल लोग इसके गवाह, वीडियोस मौजूद हैं कि उन्होंने कभी इस मामले में, क्योंकि वो आलिम दीन भी थे, वो किताबों के मुसन्नफ भी थे, तो अब वो रोक देते थे उसी तरह से। अब ये सिलसिला शुरू हुआ है, इसको रोकना बहुत ज़रूरी है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन खुदा ना आप सारे नात खानों को तो ना लपेटें, आप सारी नात खानी की मजम्मत तो ना करें। जो लोग इस नात खानी को एक इंटरटेनमेंट का जरिया बना रहे हैं, बिल्कुल उनको रोकना चाहिए। मैं सबसे पहले उनकी मजम्मत करता हूँ। नात खानी एक इबादत है, क्योंकि अल्लाह के रसूल की तारीफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मद सरा, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात शरीफ, हुजूर का कसीदा, हुजूर की नशीद, ये असल में हुजूर की तारीफ ज़रूर है लेकिन अल्लाह को बहुत पसंद है, और जब ये अल्लाह को बहुत पसंद है तो ये अल्लाह ही की इबादत है, तो हम तो नात खानी को अल्लाह की इबादत समझते हैं। अपने नबी की तारीफ करना ये अल्लाह तबारक व तआला की इबादत हम समझ के करते हैं। अब इसके अंदर उन्होंने जो गवैये आ गए हैं, इंटरटेनमेंट ला दिया है, रुपयों की और डॉलरों की बुछाड़ उन पर हो रही है, इसको रोकना चाहिए। लेकिन आप खुदा ना सारे नात खानों को तो मत लपेटें, आप नात खानी को तो ना लपेटें, और आप ये लोगों के दिलों में नात खानी से दूरी नहीं कर, बल्कि मैं आपको ये कहता हूँ कि नात खानों की वजह से, सही नात खान जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम की नात शरीफ अदब के साथ और उसी तहजीब के साथ पढ़ते हैं जो एक नात का उसलूब है, उसका तरीका है, उन लोगों की वजह से लोग आज भी अल्हम्दुलिल्लाह आला हजरत इमाम अहले सुन्नत अश्शाह अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह की नात शरीफ पढ़ते हैं और दूसरे शोरा की नात पढ़ते हैं। नात का इंतखाब यकीनन ऐसे उलमा का होना चाहिए, ऐसे शायरों का होना चाहिए जो दीन को भी समझते हों। बाज नात खान यकीनन ऐसे जाहिलों की शायरी नात की सूरत में पढ़ देते हैं जो जिसमें शिर्क का पहलू होता है, जिसमें गलत बातें होती हैं, उसको रोकना ज़रूरी है और उसको हम रोकते हैं। लेकिन हमारे उलमा ने अब एक नया ट्रेंड जो अख्तियार किया है, जो नात खानी के खिलाफ लगता है कि वह मैसेज जा रहा है कि नात खानी कोई ऐसी चीज़ हो गई है कि जिसने आले सुन्नत जमात बरेली मकतब फ़िक्र का जवाल का सबब बन गई, ये नहीं बनी है। मैं थोड़ी सी मिसाल दूंगा, बड़ी कड़वी मिसाल है और ये हकीकत है। पिछले दिनों पाकिस्तान में खातून जन्न सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सलामुल्लाह अलैहा, उनके हवाले से हमारे उलमा में जो सोशल मीडिया के अंदर गालियों के जरिए माँ बहनों को नहीं छोड़ा गया, हजारों के मजमे के अंदर तकरीर की गई और एक आलिम दूसरे आलिम को गालियां निकाल रहा है और उसको जिना की औलाद कह रहा है और दूसरे उनको काफिर कह रहे हैं, उनको मुशरिक कह रहे हैं, उनको राफजी कह रहे हैं, ये अहले सुन्नत जमात के जवाल का सबब नहीं है?
हमारे बच्चों को, हमारी नस्लों को दूर करने वाले, इस अकीदे से, आला हजरत के अकीदे से दूर करने वाले यही उलमा है, नात खान नहीं है। हमारे ही उलमा ने जस्टिस पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जैसा मुस्तनद, इतना बड़ा आलिम, इतना बड़ा फाजिल, अहले सुन्नत वल जमात का सरखेल, हमारे उलमा ने तो उनको नहीं छोड़ा, उनके खिलाफ भी कुफर के फतवे डाल दिए। यह हमारे उलमा की जबान पिंडी में पब्लिक के जलसे में और सोशल मीडिया पे वो बातें हो, एक पीर साहब ने मां की गंदी गाली लोगों को नहीं निकाली। एक बड़े आलिम दीन जिनका इंतकाल हो गया है, उन्होंने एक डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब को क्या क्या पब्लिक में गंदी गालियां नहीं निकाली, उनको न जाने क्या क्या नहीं कहा। हालांकि मैं डॉक्टर कादरी साहब से, हमारा भी इख्तिलाफ है दियत के मसले में, मेरे वालिद ने डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब को खत लिखा था कि यह मसला सही नहीं, लेकिन याद रखिए मेरे वालिद ने कभी भी प्राइवेटली और पब्लिकली डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के खिलाफ या किसी भी आलिम के खिलाफ गंदी जबान इस्तेमाल नहीं की, बुरी जबान इस्तेमाल नहीं की, बददुआएं उनको नहीं दी, इख्तिलाफ जरूर किया। आज हमारे उलमा तो अपना सारा गंद सोशल मीडिया में खुद डालते हैं और फिर कहते हैं आलोसल जमात का जवाब नाथ खान लेके आ रहे हैं। ये तो उलमा खुद लेके आ रहे हैं। इंग्लैंड में जाके देखिए पीरों ने क्या हाल किया हुआ है, उलमा ने क्या हाल किया हुआ है। नाथ खानों को ब्लेम मत करें, आप उन उलमा की इसलाह करें। मैं बड़ी माजरत के साथ बात कहता हूं, मुझे ये कहते हुए तकलीफ हो रही है, ये वही बात है जो अपना पेट नंगा करने वाली बात है, लेकिन जो हकीकत है। क्योंकि अब नाथ खानी के खिलाफ जब हमारे उलमा बोलेंगे तो फिर हमारा घर तो नाथ खानी के हवाले से मशहूर है, हमने नाथ खानी की अल्हम्दुलिल्लाह हिफाजत करनी है, क्योंकि ये आका अलैहिस्सलाम की पसंदीदा अमल है, हाँ शरीयत के मुताबिक हो, साहबे किराम के तरीके पर। मैं अब हम उलमा को बुलाते हैं यहाँ पर, बखुदा मैं नाम अब नहीं लूँगा उनका क्योंकि अच्छी बात नहीं है। कहते हैं जी फर्स्ट क्लास में आना है, रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फर्स्ट क्लास की सवारियाँ की हैं और आप फिर पब्लिक में जाके कहते हैं नाथखानी के खिलाफ तकरीरें करते हैं। आप हमसे कहते हैं कि जनाब फर्स्ट क्लास टिकट चाहिए, लिफाफा थोड़ा सा पतला हो, तो ये हमारे उलमा कहते हैं कि लिफाफा वहां से पतला पतला, कैनेडा बड़ा ठंडा मुल्क है, ये नाथ खान नहीं कहते, ये हमारे उलमा कहते हैं। फिर आप कहते हैं जनाब आले सुन्नत जमात का, आला हजरत के मसलक का, बरेलवी मकतबा फिक्र का जवाल जो है वो नाथ खानों की वजह से, ये आप लोगों की वजह से हुआ है। यहां हम उलमा को बुलाते हैं और जो पाकिस्तान में पब्लिक में वो चीख पुकार के साथ तकरीरें कर रहे होते हैं, वो इस साल जब मगरबी दुनिया में करते हैं तो हमारे बच्चे डर जाते हैं, वो कहते हैं व्हाई दिस मैन इज स्क्रीमिंग, व्हाई इज शाउटिंग। यहाँ ऐसी तकरीरें नहीं होती हैं, यहाँ बड़े अखलाक के साथ, तमद्दुन के साथ, तहजीब के साथ, हाँ जज्बाती बातें भी आती हैं, मोहब्बत की बातें भी आती हैं, लेकिन किसी को कंडेम नहीं किया जाता, अपना अकीदा हम डटकर बयान करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस मुल्क में हमने सिर्फ 12 साल के अंदर 23 मस्जिदें बनाई और उन 23 मसाजिद में 23 मदारिस हैं, हाफिज कुरान अल्हम्दुलिल्लाह निकल रहे हैं, नाथ खान आ रहे हैं, तरावी की नमाजें रमजान मुबारक में हो रही हैं हर जगह पर, फूड बैंक्स हैं जहां पर आम मखलूक की, मुसलमानों की नहीं, आम मखलूक की अल्हम्दुलिल्लाह फ्री ग्रोसरियां मिलती हैं, देते हैं, कब्रिस्तान के प्रोजेक्ट्स हैं। ये मैं कोई शेखी मारने के लिए नहीं कह रहा हूं, ये मैं बता रहा हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने ना किसी को गाली निकालनी होती है, न किसी को बद्दुआ देनी होती है, तहजीब और तमद्दुन के साथ बात करें। नाथ खानी को आप क्यों मुर्द इल्जाम ठहराते हैं, आप उन उलमा को और अपने आप को मुर्द इल्जाम ठहराएं कि आप लोगों का तरीका प्राइवेट जिंदगी के अंदर कुछ और है और पब्लिक जिंदगी में कुछ और है। फर्स्ट क्लास का टिकट मेरे आका अलैहिस्सलाम ने तो कितनी सौबतें उठाई हैं, हम हुजूर की सीरत बयान करते हैं कि मक्का के अंदर हुजूर का क्या हाल था, यहाँ तक कि मदीना में आका अलैहिस्सलाम तो सरबराह मुमलकत बन चुके थे, वो अगर चाहते तो अपने लिए बड़े आराम और आसाइश की जिंदगी बना सकते थे, बहुत आसान आसाइश वाली जिंदगी होती, कैसर व किसरा को भी पीछे छोड़ सकते थे। तो हम हुजूर की वो सीरत बयान करते हैं, खुद जनाब हम कहते हैं हमें फर्स्ट क्लास का टिकट चाहिए, अगर रहाइश जरा सी हल्की हो जाए तो जनाब कहते हैं जनाब यहां तो नींद नहीं आती है हमें। ये उलमा ने दूर किया है और उलमा के इस आपस के तकफीरी मसले के ऊपर एक दूसरे को काफिर, एक दूसरे पे लानत मलामत भेजना और जनाब मुतालबात करना हमारी नौजवान नस्ल को
नातखानी से आपने दूर नहीं किया, आपने न सिर्फ अकीदे से दूर किया बल्कि बात को तो इस्लाम से दूर कर दिया। मैं ऑलमोस्ट डेली बेसिस के ऊपर उन नौजवानों के साथ डिस्कस करता हूं जो दीन छोड़ने पे तैयार बैठे हुए हैं। वो इसलिए दीन नहीं छोड़ रहे कि हमारा दीन खराब है, उनको तो दीन का पता ही नहीं है, लेकिन वो जब वीडियो क्लिप्स देखते हैं और एक दूसरे को लानत मलामत कर रहे होते हैं, एक दूसरे को गंदी गालियां निकाल रहे होते हैं, चंद मौलवियों की और उलमा की उन हरकतों को वीडियो क्लिप्स में देख रहे होते हैं, तो वो फिर इस्लाम को ब्लेम कर रहे होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह नातखानी एक बड़ा मुकद्दस अमल है, आका अलैहिस्सलाम का पसंदीदा, आका अलैहिस्सलाम की सहाबे किराम की सुन्नत, हुजूर के आले पाक की सुन्नत। लिहाजा मैं अपने अहले सुन्नत जमात मकादिर फिक्र की मुफ्तियान से और ख़ास तौर पर मुफ्ती मुनीबुर्रहमान साहब, मुफ्ती अकबर साहब और दूसरे उलमाए किराम से दरख्वास्त करूँगा कि आप लोगों की इसलाह ज़रूर करें, यह आपकी ज़िम्मेदारी है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है, लेकिन आप तमाम नातखानों को और नातखानी के अमल को आप लपेट दें कि यही आले सुन्नत जमात के ज़वाल का सबब है, क्योंकि इसमें चंद गंदे लोग आ गए। सूफियों में भी बड़े गंदे लोग आ गए, जाली पीर पाकिस्तान के अंदर भरे बैठे हुए, जाली मौलवी भरे वो बैठे हुए। मैं एक मौलवी साहब की बात सुनाऊँ, उन्होंने प्राइवेट गैदरिंग में दो आदमियों के सामने, चंद आदमियों के सामने, उसके गवाह भी मौजूद हैं, ये कहा कि मैं तो इस्लाम पर अमल नहीं करता हूँ, लेकिन मस्जिद में इमाम इसलिए हूँ कि तनख्वाह वहाँ से आती है, नौकरी की खातिर मैं मुसलमान हूँ। ये उलमा का भी हाल होता जा रहा है। अल्लाह ताला इस दीन की हिफाजत फरमा, अल्लाह ताला इस दीन की हिफाजत उन्हीं लोगों के जरिए करेगा जो दीन से मुखलिस होंगे, आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले, हुजूर का अदब करने वाले, हुजूर की बातों पर अमल करने वाले होंगे। दीन की बात को पढ़ लेना और उसको जान लेना ये एक अलग बात है, दीन की समझ आना और उसको समझाने का तरीका वो एक अलग चीज़ है। अल्लाह ताला हमें वो तहजीब व तमद्दुन अता फरमाए जो आका अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबे किराम को, अपनी उम्मत को सिखाई, अल्लाह ताला ने हुजूर के ज़रिए हम तक पहुँचाई। अल्लाह ताला नात खानों को, उलमाए किराम को, पीर साहिबान को, जो उलमाए हक हैं, उलमाए मशायख़ हक़ हैं, और वो नात खान जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात खानी इबादत समझ के करते हैं, ज़रिया माश समझ कर नहीं, और वो कुर्रा जो कुरान करीम की तलावत कर रहे हैं। एक कारी साहब की बात मुझे याद आ गई, यहाँ हमने कैनेडा में एक कारी साहब को बुलाया, वो जब तशरीफ़ लाए तो इत्तेफाक से वो बीमार थे, उनका गला बिल्कुल ख़राब था, रमज़ान का महीना था, उनको कुरान करीम पढ़ाने के लिए सुनाने के लिए बुलाया था, तलावत मुख्तलिफ जगहों पर महफिलें हुस्न क़िरत मुनक़िद करनी थी, अब उनका गला ख़राब था, इत्तेफाक से बीमार थे, तो उनको जो नजराना दिया गया तो अब वो नजराना उनको काबिल कबूल नहीं हो। मैंने कहा हज़रत आपसे तो पढ़ा भी नहीं गया है, आप बीमार हैं, अब ये जो कुछ लोग दे रहे हैं वो ले लीजिए आप। नहीं, उन्होंने मुतालबा किया कि नहीं मुझे तो $1,000 से कम नहीं लेना एक प्रोग्राम की। तो अब आप ये देखिए, आप ब्लेम करते हैं नात खानों को, हमारे कारी साहिबान, हमारे उलमा साहिबान, हमारे पीर साहिबान, हमारे नात खान, कुछ नात खान जो भी हैं, अगर वो अपनी इसलाह खुद नहीं करेंगे और फिर दूसरों को इल्ज़ाम देंगे तो याद रखिए ये अच्छी बात नहीं। नातखानी को बुरा ना कहें, नातखानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा और हुजूर को बहुत पसंद है, मरगूब है। हुजूर ने हज़रत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए दुआ फरमाई, अल्लाहुम्म अय्यिदहु बिरूहिल क़ुदस, हुजूर ने नात सुनने के बाद ही हज़रत हसन के लिए दुआ की थी। हुजूर ने अपने सहाबा किराम को इनामात भी दिए, चादर अता फरमाई। हुजूर के बहुत सारे शायर हैं, मैं जिस ज़माने में सऊदी अरब में यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था उस ज़माने में मुझे पता चला कि यूनिवर्सिटी के अंदर अरबी लिटरेचर में जो मास्टर्स करते हैं वहाँ पूरा एक कोर्स है, और वो सहाबा किराम की शायरी के ऊपर है, और उनकी शायरी मोस्टली नात शरीफ है, नज़में भी हैं, नात शरीफ भी हैं, कसाइद भी हैं, चारों खुलाफ़े इकराम की शायरी मौजूद है। सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सलामुल्लाहि अलैहा उनकी शायरी मौजूद है, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शायरी मौजूद है। आपका एक शेर मुझे याद आ गया, लना शमसुन वलिल आफ़ाक़ शमसुन शमसी तत्लाउ बादा लीशाई, ये हज़रत आयशा उम्मुल मोमिनीन का शेर है। हज़रत हसन इब्न साबित की वो मशहूर रुबाई तो सबको मालूम है, वाहसन मिनका लम तरक़त्तु ऐनी व अजमल मिनका लम तलिदन्निसाउ,
خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. आइए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत पैदा करने के लिए हम अपने अखलाक दुरुस्त करें, और हुजूर से मोहब्बत पैदा करने के लिए कुरान के फहम को, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम करें, बजाय एक दूसरे पे लानत मलामत करने के और एक दूसरे को गालियाँ निकालने के और एक दूसरे के खिलाफ नफरत पैदा करने के, इकट्ठा करने की कोशिश करें। और अगर कोई गलत बात करे तो उसकी इसलाह करें, उसको शर्मिंदा ना करें, उसको जलील ना करें। हमारे नबी का तरीका तालीम शर्मिंदा करने वाला नहीं था, इस्लाह करने वाला था। अल्लाह ताला हम सबको हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत पर कायम फरमाए, हुजूर की अतात पर हमें दवा अता फरमाए, हमारा खात्मा बिल खैर फरमाए। अल्लाह ताला हमें तहजीब और अखलाक और तमद्दुन अता फरमाए, और ऐसी ज़बान अता फरमाए जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम की नाज शरीफ से, हुजूर की तारीफ़ से और अल्लाह की हम से भरपूर हो, कुरान करीम की तलावत से लबरेज़ हो, और हमारा वो दिल अता फरमाए जिसमें हमें एक दूसरे का अदब करने वाला, अपने से बड़ों का अदब करने वाला वो दिल अता फरमाए, वो ज़हन अता फरमाए, वो किरदार अता फरमाए। वमा अलैना इल्ला अल-बलाग।